क्योंकि ऐसा नहीं है कि मैंने मेहनत नहीं की। लोग रिजल्ट देखते हैं और बोल देते हैं कि ये तो फेलियर है यार, इसने कुछ किया ही नहीं होगा। 190 कट ऑफ है तो इनके लिए 190 वाला सक्सेसफुल, पर 189 वाला फेलियर। अब वो एक नंबर डिसाइड करेगा कि मैंने मेहनत की है कि नहीं की। चलो माना एक पेपर में था मैं फेलियर, और ऐसा नहीं कि मेरा कोई पेपर नहीं निकला, पेपर निकला, मेरिट लिस्ट में नंबर आया मेरा, पर उसकी भर्ती के कोई अते पते नहीं है।